हेलो दोस्तों, आज हमारे पास आई है अल्टो 800 2016 मॉडल। ये कस्टमर की कंप्लेन है कि इसके अंदर चेक लाइट आ रही है और गाड़ी मिसिंग कर रही है। अब मैं इसको चेक करता हूँ। मैंने लॉन्च का स्कैनर हुकअप किया है। अब हम इसको स्कैनर को ऑन करते हैं। यहाँ डायग्नोस में जाते हैं और एसीएम आ जाते हैं। इधर आ जाएंगे मारुति सुजुकी। ओके, ओल्ड में चले जाएंगे और वैगनआर में चले जाएंगे, इंजन में के सीरीज में चले जाएंगे। इसको रीड करेंगे। रीड करने पे आ रहा है 1 मोर सिलेंडर मिसफायर, 1 सिलेंडर मिसफायर, 3 सिलेंडर और 2 सिलेंडर, 3 सिलेंडर सारे मिसफायर हैं। अब मैं इसको चेक करता हूँ। पहले ही रेंज कर देते हैं एक बार। अब स्टार्ट करके चेक करता हूँ। लाइट तो चली गई है, लेकिन थोड़ी चला कर चेक करते हैं उसको। चेक कर रहे हैं गाड़ी में मशीन की प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। हाँ तो भाई हमने ये फाइनल गाड़ी चेक कर ली है। गाड़ी के अंदर है भाई प्लग खराब थे इसके। तीनों प्लग हमने चेंज कर दिए हैं इसके। चेंज करने के बाद में अब हम इसको दोबारा चेक करके आएंगे। इसकी जो मिसफायर की प्रॉब्लम थी वो तीनों प्लगों में थी। अब हम इसे दोबारा चेक करेंगे। ये हमारा गैरेज है। ये हम इंजन किया है इस गाड़ी का डस्टर का। तो ये कवर में BMW खड़ी है। इसकी वायरिंग शॉर्ट है। कल हम इसकी वीडियो बनाएंगे आप। ये BMW है और एक BMW हमारे पास वो खड़ी है उधर। चढ़ा दिया है। ये हमारा गैरेज है। ये हमारे गाड़ी के ओनर हैं डस्टर के। तो गाड़ी फाइनली और हमने गाड़ी कंप्लीट कर दी है। अब हम चेक कर रहे हैं तो गाड़ी बिल्कुल होते हैं, ना कोई मिसिंग है ना कोई चेक लाइट है। गाड़ी के जो प्लग है वो खराब हो गए थे तो हमने रिप्लेस कर दिया है। स्पार्क प्लग डाल के फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब।